दोस्तों नमस्कार। आज हम जिन लोगों को छींकें बहुत ज़्यादा आती है और इस प्रॉब्लम से बहुत ही ज़्यादा परेशान रहते हैं, इसके लिए आज आपको बहुत ही आसान से सरल घरेलू उपाय बताएंगे। दोस्तों, वैसे तो ठंड के मौसम में सर्दी जुकाम होने पर छींक आती है, लेकिन कुछ लोगों का इम्यूनिटी पावर कमज़ोर होने से किसी भी मौसम में छींक आने की प्रॉब्लम हो जाती है। छींक आने का मुख्य कारण सर्दी जुकाम, प्रदूषित वातावरण, धूल मिट्टी, धुआं और तेज गंध के संपर्क में आने से और एलर्जी की वजह से छींक आने लगती है। इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए कई सारे छोटे छोटे घरेलू उपाय बताएंगे, ताकि आपको जो भी घरेलू उपाय आसान लगे उसी घरेलू उपाय का आप प्रयोग कर सकते हैं, ताकि बहुत ज़्यादा छींक आने की प्रॉब्लम से आपको पूरी तरह से छुटकारा मिले। दोस्तों, छींक आना कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं है और छींक के वेग को कभी भी रोकना भी नहीं चाहिए। हाँ, किसी कारण विशेष के कारण छींक बहुत ही ज़्यादा आती है तो इन घरेलू उपाय के करने से छींक की समस्या से छुटकारा मिलेगा। पहला घरेलू उपाय, तुलसी के 3-4 पत्ते, 2 काली मिर्च, 2 लौंग और थोड़ा सा ताज़ा अदरक को काटकर छोटे छोटे टुकड़े कर लें और 1 गिलास पानी में इन सभी चीज़ों को डालकर अच्छी तरह से उबालें। फिर छानकर पीने लायक जितना गुनगुना हो जाए तो इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर गरम गरम पिएं। सुबह और रात को सोते समय दिन में 2 बार इस घरेलू उपाय से सप्ताह भर में छींक की प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाती है। विशेष बात यह ध्यान रखें कि ज़्यादा गर्म पानी में शहद नहीं मिलाना चाहिए। दूसरा घरेलू उपाय, काली मिर्च, सौंठ और पीपली तीनों को बराबर बराबर मात्रा में लेकर पीसकर चूर्ण तैयार कर लें। फिर 1/4 चम्मच चूर्ण शहद में मिलाकर खाएं। सुबह नाश्ते के बाद और रात को डिनर के बाद इस चूर्ण का सेवन करने से छींक की समस्या से छुटकारा मिल जाता है। तीसरा घरेलू उपाय, 2 चम्मच मेथी दानों को पीसकर 1 गिलास पानी में अच्छी तरह से उबालें, फिर छानकर गुनगुना होने पर इसे पी लें। दिन में 2 बार इस घरेलू उपाय का प्रयोग करने से छींक ज़्यादा आने की समस्या ठीक हो जाती है। चौथा घरेलू उपाय, रात को सोते समय 1 गिलास गर्म दूध में 2 चुटकी शुद्ध हल्दी पाउडर मिलाकर पीने से बहुत फ़ायदा मिलता है, क्योंकि हल्दी में करक्यूमिन होता है जो सर्दी खांसी में बहुत ही असरदार है। इससे जुखाम और एलर्जी की छींक से भी छुटकारा मिल जाता है। पांचवा घरेलू उपाय, गर्म पानी की भाप लेने से बलगम पिघलता है और नाक अच्छी तरह साफ हो जाती है, जिससे बहुत ज़्यादा छींक आने की समस्या भी ठीक हो जाती है। इसके अलावा एक बहुत ही रामबाण घरेलू उपाय है, जिसका प्रयोग सर्दी के मौसम में सभी को करना चाहिए, जिससे ठंड के मौसम में सर्दी जुकाम कफ की प्रॉब्लम मिटकर फेफड़ों को ताकत मिलती है और ठंड या एलर्जी की वजह से नाक बहती रहती है, आँखों में खारिश होती है और कमज़ोर इम्यूनिटी की वजह से कई तरह की बीमारियां होती है और सर्दी जुकाम की वजह से छींकें बहुत ज़्यादा परेशान करती है। और हर प्रकार से निरोगी रहने के लिए च्यवनप्राश का सेवन ज़रूर करें। सर्दी के मौसम में यह सबसे ज़्यादा कारगर रामबाण औषधि है, इसलिए 1 चम्मच च्यवनप्राश खाकर दूध पीने से कई अनगिनत बीमारियों से आप बचकर रह सकते हैं। सर्दी के मौसम में 2-3 महीने लगातार आप
च्यवनप्राश का सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आज की जानकारी अच्छी लगेगी। इसी कामना के साथ ईश्वर आपको सुखी और निरोगी रखें। आपने मुझे कीमती समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हरि ओम तत्सत।